जय माँ बाराही देवी। इस समय मैं शक्तिपीठ स्टेट माँ बाराही देवी देवीधुरा में स्थित हूँ। आज यहाँ 18 भी आई है, 3-4-18 आई हैं और इस समय शाम के 4 बजे हैं। माता और आदिशक्ति के दर्शन करते हुए परकोटों से घिरा हुआ माँ कालिका के स्थान में यहाँ अग्नि को प्रणाम करते हुए, शिला को प्रणाम करते हुए शक्तिपीठ के आप दर्शन करें। माँ बाराही सबका कल्याण करे। आदिशक्ति माता सर्वमंगल मंगले शिवे सर्वासाधिके शरणे त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्तुते। माँ बाराही देवी आदिशक्ति को प्रणाम करते हुए आज जैसे मैंने बताया पूजा पाठ का कार्यक्रम यहाँ और सुंदर ये दर्शनों का दृश्य। या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण सत्ता नमस्तस्यै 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 नमः। या देवी सर्वभूतेषु ज्ञानरूपेण सत्ता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु शक्तिरूपेण सत्ता नमस्तस्यै नमस्तस्यै नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु मायारूपेण सत्ता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु सर्वरूपेण सत्ता नमस्तस्यै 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 नमः। माँ बाराही को प्रणाम करते हुए जय माँ बाराही।